Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yassir li amri ve hlul ukdetum min lisani yafkahu kavli. Leysel birra an tavallu vucuhakum kibalal maşriki vel maghribi. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب ساری بھلائی مشرق و مغرب کی طرف منہ کرنے میں نہیں بلکہ حقیقتاً بھلا وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ پر، قیامت پر، فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، نبیوں پر ایمان رکھنے والا ہو، جو اس کی محبت میں مال خرچ کرے، قرابت داروں پر، یتیموں، مسکینوں، مسافروں اور سوال کرنے والوں کو دے، غلاموں کو آزاد کرے. پچھلی آیات میں تحویل قبلہ کے متعلق حکم تھا، تو یہاں یہی بیان کیا جا رہا ہے کہ کسی طرف بھی منہ کر لینا نیکی نہیں ہے. اور یہاں نیکی کی حقیقت بتائی جا رہی ہے کہ نیکی کیا ہے. اللہ اور رسول کے حکم پر عمل کرنا نیکی ہے. یعنی اللہ نے بیت المقدس کی طرف حکم دیا تو اس طرف مسلمانوں نے منہ کر لیا، اور جب بیت الحرام کی طرف منہ کرنے کا حکم دیا تو انہوں نے منہ اس طرف کر لیا. اس آیت میں صحیح عقیدہ اور صراط مستقیم کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ حقیقت میں بھلا یا نیک شخص کون ہے جو اللہ پر، آخرت پر، کتابوں پر، فرشتوں پر، نبیوں پر ایمان رکھتا ہو. نیک کام تو بہت کرتا ہے لیکن اللہ اور آخرت پر یقین نہیں ہے، تو ان بڑے بڑے نیک کاموں کا اجر اس کو دنیا میں ہی دے دیا جاتا ہے، کیونکہ آخرت پر اس کا یقین ہی نہیں تھا، اس کو آخرت میں جزا یا ریوارڈ کی کوئی امید ہی نہیں تھی. تو آل ایکشنز آر اکارڈنگ ٹو انٹینشنز، تو سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور پھر جو شخص اللہ پر، قیامت پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، نبیوں پر ایمان رکھنے والا ہوتا ہے تو اس کے دل میں مال کی محبت کم ہوتی ہے اور اللہ کی محبت بڑھ جاتی ہے. تو پھر وہ اللہ کی محبت کے زیر اثر اپنے قرابت داروں یعنی رشتہ داروں پر مال خرچ کرتا ہے، اور رشتہ داروں پر خرچ کرنے کا ڈبل ثواب ہے، ایک صلہ رحمی کا اور ایک نیکی کرنے کا. یتیموں پر، مسکینوں پر، مسافروں اور سوال کرنے والوں اور غلاموں کو آزاد کرنے میں صرف کرتا ہے. وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، اور نماز پڑھتا ہے اور زکوٰۃ دیتا ہے. وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا، اور جب وعدہ کرتا ہے تو پورا کرتا ہے. یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم لکھ کر کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو اسی کا پورا کرنا ہم پر فرض ہے، تو ایسا نہیں ہے. ہم منہ سے بھی اگر کوئی وعدہ کر لیتے ہیں کسی شخص سے تو ہمیں اسے پورا کرنا ہوتا ہے. ایون اگر ماں اپنے بچے سے بھی کوئی وعدہ کرتی ہے کہ میں یہ چیز لے کر دوں گی یا یہ چیز دلاؤں گی، تو پھر اس کو دینی چاہیے وہ لے کر، تو وہ عہد شکنی میں شامل ہوگا. والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس، تنگ دستی، دکھ درد اور لڑائی کے وقت صبر کریں. یعنی مال کی کمی آ جائے، اور اللہ نے فرمایا ہے کہ ہم آپ کو مال کی کمی کے ذریعے سے، تو پھر یہ نہیں ہے کہ مال کی اگر کمی آ جائے ٹیمپریری تو غلط راستوں پر چلا جائے، حرام طریقوں سے مال کمانا شروع کر دے یا ناجائز راستوں پر چلا جائے. نہیں، بلکہ صبر کر کے سیدھے راستے پر ہی رہے. یہ ٹیمپریری آزمائش ہے، ختم ہو جائے گی، اللہ رازق ہے. اگر اس نے کمی کی ہے تو وہ زیادتی اور زیادہ مال بھی دے دے گا، تو سو اس پر بھروسہ کرے اور سیدھے راستے پر ہی رہے. دکھ درد میں یعنی مشکلیں آئیں، پرابلمز آئیں، تو پھر بھی سیدھے راستے پر ہی رہے. مثال کے طور پر اگر کوئی بیماری آتی ہے، کوئی پرابلمز، دکھ، لڑائیاں، جھگڑے اور پرابلمز آتے ہیں زندگی میں، تو قرآن اور سنت میں جو حل ہے
उसी दायरे के अंदर ही रहे, उससे बाहर निकलकर आमल बाबाओं और दूसरे लोगों की तरफ रुजू ना करे, बल्कि ये प्रॉब्लम्स और मुश्किलें तो कामयाबी के जीने हैं। अगर वो कुरान और सुन्नत में के अंदर रहकर ही उनका हल तलाश करेगा तो इंशाल्लाह अल्लाह उसके ईमान में भी इजाफ़ा करेंगे, उसके दर्जात में भी इजाफ़ा करेंगे, उसको दुनिया और उसको दीन की दौलत भी देंगे। यानी हक और बातिन में लड़ाई तो हर वक्त बपा होती है, वो ख्वाह हमारे अंदर हो या बाहर और या फिर मैदान जंग में। तो हर महाज पर वो सब्र करें। अगर हमारी लड़ाई दूसरे लोगों से होती है, वो हमारी गीबत करते हैं, हमें जलील करने की कोशिश करता है या और गलत वेज इस्तेमाल करता है, तो हमने वो इस्तेमाल नहीं करने, बल्कि कोई हमारे साथ बुराई करता है तो हमने उसके साथ अच्छाई करनी है, उसके साथ बुराई नहीं कर सकते हैं। फिर उसमें और अल्लाह के बंदे में कोई फ़र्क नहीं रह जाता, यानी अल्लाह के बंदों में अल्लाह का रंग नज़र आना चाहिए। हाँ, अगर किसी इंसान से जो उसको रोक सके उससे मदद ली जा सकती है, वो भी कुरान और सुन्नत के दायरे के अंदर रहते हुए। यही लोग खड़े हैं और सच्चे हैं और यही मुत्तकी हैं। तकवा एक कैफियत का नाम है जो यानी अल्लाह से एक तरह की मोहब्बत पैदा हो जाती है। और ये याद रखें कि अल्लाह की मोहब्बत कभी यकतरफा नहीं होती, यानी अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है तो अपनी मोहब्बत आपके दिल में डालता है। तो तकवा इस कैफियत का नाम है कि इंसान सिर्फ अल्लाह के डर की वजह से बुराई करने से या गुनाह करने से रुक जाए। और इसके हासिल करने का आसान तरीन ज़रिया रोज़ा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फ़िल क़त्ल अल्हुर्रु बिल हुर्रि वल अब्दु बिल अब्दि वल उन्सा बिल उन्सा फ़मन उफिया लहू मिन अखीही शैउं फ़त्तिबाउन बिल मारूफ़ि वअदाउन इलैही बिइहसान ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون। ए ईमान वालों, मक्तूलीन का कसास लेना फ़र्ज कर दिया गया है, आज़ाद के बदले आज़ाद, गुलाम के बदले गुलाम, औरत के बदले औरत। जिस किसी को उसके भाई की तरफ से कुछ माफ़ी दे दी जाए, उसे भलाई के पीछे लगना चाहिए और आसानी से दीद अदा कर देनी चाहिए। किसी भी माशरे की सेहत का इन्हिसार अदल और इंसाफ पर होता है। जिस माशरे में अदल और इंसाफ होता है, वहाँ सुकून होता है, दूसरी इखलाकी इकदार भी पनपती हैं। लेकिन इसके बरक्स, अगर किसी माशरे में बेइंसाफ़ी और अदल नहीं होता है, तो वहाँ दूसरी इकदार भी दम तोड़ देती हैं और वो माशरा जानवरों का माशरा बन जाता है, जहाँ लाकानूनियत होती है और जंगल का कानून होता है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अदल और इंसाफ घर की सतह से लेकर बैनुल अक़वामी सतह तक होना चाहिए, यानी घर में भी, बच्चों में भी अदल और इंसाफ करना चाहिए, रिश्तेदारों के साथ अदल और इंसाफ से पेश आना चाहिए। इवन कि आपको अपनी ज़ात के ख़िलाफ़ भी अगर खड़ा होना पड़े तो उससे भी गुरेज ना करें। आज दुनिया को दहशतगर्दी का सामना है और इसकी बेसिक रीज़न भी नाइंसाफ़ी या इंसाफ का ना होना है। अब किसी भी इंसान के साथ जुल्म होगा और उसको इंसाफ नहीं मिलेगा तो वो हथियार उठा लेगा और दहशतगर्द बन जाएगा। जब आप किसी एक इंसान के कत्ल के बदले में बहुत सारे लोगों को मारेंगे और उसमें नाहक मासूम लोग भी मारे जाएंगे, तो उसके लवाहिकीन या सिबलिंग्स तो, और उनको इंसाफ नहीं मिलेगा तो वो दहशतगर्द बन जाएंगे। और दहशतगर्दी का इलाज भी अदल और इंसाफ ही है। कसास के मामले में अफरात और तफरीत से बचने का हुक्म है,
जो इंसान कत्ल करे उसी इंसान को कत्ल किया जाए। मौजूदा दौर में भी इंतहाई महजब समझी जाने वाली कौमों के बाकायदा सरकारी ऐलानात में बग़ैर शर्म के ये बात कही जाती है कि हमारा एक आदमी मारा जाएगा तो हम कातिल कौम के 50 आदमियों की जान ले लेंगे। इसी तरह ये खबर भी सुनने को मिलती है कि एक शख्स के कत्ल पर मकलूब कौम के इतने यरगुमाल गोली से उड़ा दिए गए। एक महजब कौम ने 20वीं सदी में अपने एक फर्ज सरली स्टेक के कत्ल का बदला पूरी मिस्री कौम से लेकर छोड़ा। अब जिसका भी कोई फर्द कत्ल हो जाता है तो उनके पास 3 चॉइसेस होती हैं, या तो वो कसास या बदला ले सकते हैं, या माफ़ कर दें, या फिर दीत या जुर्माना ले लें। लेकिन फिर एंड में ये कहा गया है कि अक्लमंदों, कसास में तुम्हारी ज़िंदगी है। यानी अगर एक इंसान कत्ल करेगा और उसको भी कत्ल किया जाएगा तो फिर उससे दूसरे लोगों को इबरत होगी और वो होने नाहक से रुकेंगे, और इस तरह हम बहुत सारी ज़िंदगियों को महफूज कर सकते हैं। कुतिबा अलैकुम इज़ा हदरा अहदकुमुल मौतु इन तरका खैरनिल वसीयतु लिलवालिदैन वल अक्रबीन बिल मारूफ हक्कन अलल मुत्तकीन फमन बदलहु बादमा समियहु फइन्नमा इस्मुहु अलल्लज़ीना युबद्दिलूनहु इन्नल्लाहा समीउन अलीम फमन खाफा मिन मुहसिन जनफन औ इस्मन फअस्लहा बैनहुम फला इस्मा अलैही इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम। तुम पर फ़र्ज़ कर दिया गया है जब तुम में से कोई मरने लगे और माल छोड़ जाता हो तो अपने माँ बाप और रिश्तेदारों के लिए अच्छाई के साथ वसीयत करके जाए। ये परहेजगारों पर हक है और साबित है। ये पहला हुक्म था जो मनसूख कर दिया गया। बाद में मिरास के अहकामात अल्लाह ताला ने भेज दिए ताकि ख़ानदान में लड़ाई झगड़े ना हों और ना किसी हकदार की हक तलफी होने पाए। अब कोई शख्स किसी वारिस के हक में वसीयत नहीं कर सकता। जिन रिश्तेदारों के हिस्से कुरान में मुकर्रर हैं उन हिस्सों में ना तो वसीयत के ज़रिए कोई कमी पेशी की जा सकती है और ना किसी वारस को मिरास से महरूम किया जा सकता है। लेकिन हमारे यहाँ आज भी अखबार में इश्तहारात होते हैं कि फ़लाँ ने अपने बेटे को जदाद से आग कर दिया, जो कि अल्लाह के हुक्म की सरियन खिलाफ वर्जी है। ना किसी वारस को उसके कानूनी हिस्से के अलावा कोई चीज़ बजरिया वसीयत दी जा सकती है। वसीयत कुल जायदाद के सिर्फ एक तिहाई हिस्से की हद तक की जा सकती है कि इंसान चाहे तो उन गैर रिश्तेदारों के हक में वसीयत कर जाए जो उसके घर में हो या जिनकी वो मदद करना चाहता हो या रफाई आमा के कामों में जिसकी मदद करना चाहता हो। बाद के लोगों ने वसीयत के इस हुक्म को महज एक सिफारशी हुक्म करार दे दिया और फिर ये तरीका मनसूख होकर रह गया, जबकि कुरान पाक में अल्लाह ने इसे एक हक करार दिया है जो मुत्तकी लोगों पर आयद होता है। करना शुरू कर दिया जाए तो बहुत से सवालात खुद ही हल हो जाते हैं। मसलन पोतों और नवासों का मामला, जिनके माँ बाप, दादा और नाना की ज़िंदगी में मर जाते हैं। और शायद कुरान में इस आयत के मनसूख होने के बावजूद रखने की हिकमत में ये हिकमत भी शामिल हो। माल में से एक तिहाई हिस्सा रफा के कामों में, रिश्तेदारों की मदद में और दूसरी नेक कामों में खर्च करे और वसीयत करके खर्च कर दे या फिर वसीयत करके जाए। एक हदीस में है, अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्ने आदम, तू जो माल मेरी राह में खर्च करेगा मैं उसकी वजह से तुझे पाक करूँगा और तेरे इंतकाल के बाद भी मेरे नेक बंदों की दुआओं का सबब बनाऊँगा। सही बुखारी हदीस नंबर 2738। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन कब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा की सिफ़त पैदा हो। यानी रोज़े पहली
उम्मतों पर भी फ़र्ज थे। और उसका तरीक़ेकार ये होता था कि जब वो रोज़ा इफ्तार करते तो उसके बाद खाते पीते रहते, और फिर जब वो सो जाते तो अगला रोज़ा शुरू हो जाता, और फिर अगले दिन रोज़ा इफ्तार करते। मगर अल्लाह ताला ने रहमत की और उम्मत मुहम्मदिया को बहुत आसानी दे दी कि रात को भी इफ्तार करने के बाद भी खाया पिया जा सकता है और सारी रात खाया पिया जा सकता है। यानी दिन के शुरू होने पर रोज़ा शुरू होगा और दिन के ख़त्म होने पर रोज़ा ख़त्म हो जाएगा। रोज़ा क्या है? रोज़ा ऐसी इबादत है जो अल्लाह का कुर्ब नसीब करती है और इंसान में ये एहसास पैदा होता है कि अल्लाह मुझे देख रहा है। अब कितनी भी गर्मी हो, कितनी भूख प्यास हो, लेकिन फिर और कोई भी ना देख रहा हो, लेकिन उसके बावजूद भी हम कुछ नहीं खाते पीते, क्यों? कि हमें अल्लाह देख रहा है। और इस एहसास का नाम तक्वा है। यानी अल्लाह की नाफरमानी से रुक जाना इस वजह से कि अल्लाह देख रहा है, गुनाह से रुक जाना कि अल्लाह देख रहा है। रोज़ा सिर्फ भूख प्यास का नाम नहीं है, बल्कि इंसान रोज़े की हालत में हर गुनाह से बचने की कोशिश करे। चोरी, चुगली, झूठ, रिश्वत, धोखा दही, बेईमानी सबसे बचने की कोशिश करें। अय्याम मअदूदात, गिनती के चंद दिन ही हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि ये सिर्फ गिनती के चंद दिन हैं, लेकिन इसके नतीजे में तुम्हें अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है, तक्वा नसीब होता है, अल्लाह की रहमतें नसीब होती हैं, बरकतें, अनवरात, तजलियात, कैफियात और बेशुमार। तो ये एक महीने का कोर्स है कि एक महीने के अंदर हमारे अंदर ये एहसास पैदा हो जाए कि हमें अल्लाह, सिर्फ एक अल्लाह के डर की वजह से बुरे कामों से, गुनाहों से रुकना है, नहीं करने हैं। फिर अगला रमज़ान आ जाए और इसमें अल्लाह ताला बहुत सहूलत अता फरमाते हैं, फ़वाइद नसीब होते हैं कि इब्लीस को और उसकी ज़ुर्रियत को कैद कर दिया जाता है ताकि इंसान को और आसानी मुयस्सर आ जाए। लेकिन इंसानों में जो जिन हैं, यानी जिन शैतानों की पैरवी करते करते जो इंसान जिन बन जाते हैं, तो वो खुले रहते हैं। इसी वजह से रोज़ों में भी गुनाह होते रहते हैं और बुराइयां होती रहती हैं। सफ़र इन फ़ा तुम मिन अय्या मिन उखर, लेकिन तुम में से जो बीमार हो या सफ़र में हो तो वो और दिनों में इस गिनती को पूरा कर ले। व अल्लज़ीना युतीकूनहु फ़िदयतुन तआमु मिस्कीन, ताकत रखने वाले फ़िदिया में एक मिस्कीन को खाना दें। फ़मन ततव्वा खैरन फ़हुवा खैरुल लहू, और जो शख्स नेकी में सबकत करे वो उसके लिए बेहतर है। यानी ये पहला हुक्म था, बाद में इसको मनसूख कर दिया गया। मु खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून, और तुम्हारे हक में अफसल काम रोज़ा रखना ही है अगर तुम बाइल्म हो। इसी वजह से यहाँ फरमा दिया गया कि रोज़ा रखना अफसल है अगर तुम इल्म रखते हो। यानी रोज़े से जो बरकात और जो फ़वाद रोज़े के हैं, जो कैफियत मिलती हैं, तकवा मिलता है, तो वो रोज़ा रखने से ही मिलेगा। और फिर इसके बाद ताकत रखने वाले के लिए रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया गया। शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान,
रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो इंसानों के लिए सरासर हदायत है और ऐसी वाज तालीमात पर मुश्तमिल है जो राह रास्त दिखाने वाली और हक और बातिल का फ़र्क खोल कर रख देने वाली हैं। माह रमज़ान की फजीलत क्यों है? कुरान इसमें नाजिल किया गया, यानी कुरान अल्लाह का कलाम है। अब दो आम इंसान भी बात कर रहे होते हैं तो एक दूसरे के कलाम का असर महसूस करते हैं, यानी अगर कोई किसी को बुरा ट्रीट करता है तो दूसरे को फील होता है कि उसकी बातों से वो हर्ट हुआ है, उसकी बातों का ये असर हुआ उस पर। तो ये तो अल्लाह का कलाम है, ज़ाती कलाम है, तो इसमें असर क्यों नहीं होगा? ये दुनिया की वाहिद किताब है कि जिसको बगैर समझे भी पढ़ लें, वैसे भी इसकी तलावत कर लें तो इसका असर होता है, और अगर हम इसको समझेंगे और इस पर अमल करेंगे तो फिर क्या होगा? फिर हम इससे कितने फ़ायदे हासिल कर सकते हैं? अगर सिर्फ तलावत के इतने फ़ायदे जो हम एक्सपीरियंस भी करते हैं कि होते हैं, समझ कर पढ़ने में और अमल करने से कितने बेइंतहा फ़ायदे हासिल किए जा सकते हैं। कुरान रमज़ान में नाजिल हुआ तो रमज़ान सबसे अफजल महीना करार पाया। जिब्राईल अलैहिस्सलाम इसको लेकर आए तो वो फरिश्तों में अफजल करार पाए। जिस रात में ये नासिल हुआ वो शब्बे कदर कहलाई और सबसे अफजल करार पाई। यही कुरान अगर हमारे दिल में उतर जाए, इस पर हम अमल करें तो फिर क्या होगा? सोचें, जो इंसानों के लिए सरासर हदायत है। अलहुदा कहते हैं, हुदा यानी हर काम के करने का एक तरीका होता है, जो सबसे आसान और बेहतरीन तरीका है उसे हुदा कहते हैं। तो कुरान ऐसी ही हिदायत पर मुश्तमिल है, ऐसी वाज़ह तालीमात पर मुश्तमिल है, यानी ज़िंदगी गुजारने का ऐसा बेहतरीन तरीका और आसान तरीन तरीका बताता है। वो तो हम खुद हैं कि रस्म और रिवाज और दूसरी चीज़ों में फंस कर मुश्किलात में फंसे हुए हैं, और आप खुद भी देख लें कि अगर दो पॉइंट्स को हम मिलाते हैं तो उसका जो सबसे सीधा पॉइंट एक दूसरे को मिलाएगा वो सबसे आसान और सीधा होगा। तो कुरान हमें बिल्कुल सीधा और बेहतरीन तरीका बताता है हर काम का, ज़िंदगी के डेली लाइफ की हर काम के करने का जो बिल्कुल सीधा और बेहतरीन तरीका है वो बताता है। हक और बातिल का फ़र्क खोल कर रख देने वाली हैं, यानी हक और बातिल को क्लियर क्लियर वाज़िया कर देती हैं कि हक ये है, बातिल ये है। फमन शहिदा मिनकुम शहरा फलयसुमहु वमन कान मरीदन औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। लिहाजा जो शख्स इस महीने को पाए उसको लाजिम है कि वो पूरे महीने के रोज़े रखे, और जो कोई मरीज़ हो या सफ़र पर हो तो वो दूसरे दिनों में रोज़ों की तादाद पूरी कर ले। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा। अल्लाह तुम्हारे साथ नरमी करना चाहता है, सख्ती करना नहीं चाहता। हर हर काम करने का ज़िंदगी के बिल्कुल सीधा और बेहतरीन तरीका बता दिया है, लेकिन तुम खुद ही रस्म और रिवाज को फॉलो करके मुश्किलों में पड़ते हो, मुसीबतों में पड़ते हो। वली तुक मिलुल इत्ता वली तुक कब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वला अल्लकुम तश्कुरून। जिस हदायत से अल्लाह ने तुम्हें सरफराज किया है उस पर अल्लाह की किबरियाई का इजहार करो और शुक्रगुजार बनो। जो हदायत यानी कुरान की सूरत में तुम्हें दे दी है तो इस पर तुम अल्लाह की कि कितना अजीम रब है कि जिसने एक किताब आप तुम्हें दे दी है जिस पर मशरिक मगरिब शुमाल जनूब हर रंग नस्ल हर तरह के लोग उस पर अमल कर सकते हैं और हर जमाने में अमल कर सकते हैं, यानी कयामत तक के लिए वो उसूल वो तरीके बता दिए हैं। किबरियाई का, उसकी अजमत का इजहार करो। ये जो आज शोर उठता है कि नहीं इज्तिहाद होना चाहिए, नया ज़माना आ गया है, अब वो 1400 साल पहले वाला ज़माना नहीं है,
तो क्या आज इंसान ने रोटी की बजाय स्टील खाना शुरू कर दिया है, लोहा खाना शुरू कर दिया है? तो ऐसा नहीं है, इंसान की ज़रूरतें नहीं बदली हैं, उसके ज़िंदगी गुजारने के तरीका वही है जो आज से 1400 साल पहले था, और क़यामत तक वही रहेगा। उसमें चेंज नहीं आएगी, यानी ज़रूरतों में चेंज नहीं आती है। इंसान पहले भी खाना खाता था, भूख लगती थी तो उसकी ज़रूरत रोटी थी, तो आज मॉडिफाइड होकर ब्रेड हो गई है, डिफरेंट काइंड ऑफ फूड्स बन गई हैं, तो अल्लाह वो फूड खाने से मना नहीं करता है। पहले घोड़े पर सवारी करते थे तो अब मॉडिफाइड होकर जहाज़ या एरोप्लेन बन गया है, तो उस पर सवारी की जा सकती है। यानी ज़राए बदले हैं, उनमें मॉडिफिकेशन हुई है। ज़रूरतें वही हैं इंसान की जो पहले थी, आज भी हैं, और क़यामत तक वही रहेंगी। और पर उसी तरह कुरान उनको हिदायत या गाइड करता रहेगा। यानी अल्लाह का जो हुक्म कुरान में आ गया, अब हमें मानना है, हम उसको चेंज नहीं कर सकते, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं मोड़ सकते हैं, बल्कि हमने अल्लाह की ख्वाहिश के मुताबिक मुड़ना है, कुरान के मुताबिक अपने आप को ढालना है, कुरान को अपने अकॉर्डिंग नहीं ढालना है। ये तो अल्लाह के हुक्मों से बगावत हो जाएगी, उसमें तहरीफ हो जाएगी। मोस्टली लोग ये समझते हैं कि ज़ुबान से शुक्र अदा कर दिया तो हो गया, यानी अल्लाह का शुक्र कह दिया तो हो गया, ये लिसानी शुक्र है, और इसकी भी अपनी एक इम्पोर्टेंस है। एक और अमली शुक्र ये है कि आज जो नेमत अल्लाह ने आपको दी है वो आप दूसरों को दो, तो इससे वो नेमत बढ़ती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके पास माल की नेमत है, इलम की नेमत है, दुनियावी दीनी इलम की, या अमल की नेमत है, तो आप वो दूसरों को देना शुरू कर दो, इस नीयत से कि मैं सिर्फ अल्लाह की रज़ा की खातिर, सिर्फ अल्लाह की खातिर दूसरों को दे रहा हूँ, और कोई गर्ज़ नहीं होनी चाहिए, कोई और मकसद नहीं होना चाहिए। यकीन, तो ये इलम का पहला दर्जा था, आपके पास एक इन्फॉर्मेशन थी, इलम आ गया कि अल्लाह, आपके पास कोई भी नेमत हो तो अल्लाह वादा करता है कि आप दूसरों को दोगे मेरी खातिर, सिर्फ मेरी रज़ा के लिए, तो मैं उसको बढ़ाऊँगा। ये एक इन्फॉर्मेशन है, आप इस पर अमल करेंगे तो फिर ये बढ़ेगी, आप अपनी आँखों से देखोगे, ऐनुल यकीन, आपको ये आँखों देखा यकीन हो जाएगा। और फिर तीसरा दर्जा, यानी आपका दिल भी इसकी तस्दीक करेगा कि हाँ वाकई मैं दे रहा हूँ, और ये बढ़ रही है और बढ़ती जा रही है। दुनिया का इल्म है तो वो भी दे सकते हैं, वो भी नेक काम है, कोई इंसान उससे रोटी रोज़ी कमाने के काबिल हो जाएगा। अमल की नेमत है तो आप अपने हद तक, जिस तक आपका इख्तियार है, अपने घर वालों को, रिश्तेदारों को कुरान के मुताबिक अमल करने का कहें, मुल्की सतह पर, बैनुल अक्वामी सतह पर, जहाँ तक इख्तियार है वहाँ तक दूसरों को भी कहें, उस पर अमल करवाना आपके ज़िम्मे नहीं है, आपका कहना आपके ज़िम्मे है। और कोशिश करना, अल्लाह ने सिर्फ कोशिश मांगी है, नतीजा नहीं मांगा, नतीजा अल्लाह के हाथ में है, वो उनको उसकी तौफीक दे ना दे, लेकिन आपको आपका अजर मिल जाएगा, और इंशाल्लाह आपका अमल दीन पर और बढ़ जाएगा। तो ये एक्सपेरिमेंट आप करें और कमेंट्स में मुझे इससे आगाह करें।